अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपको दायमी नज़ला है, आप उससे निजात पाना चाहते हैं, आप दायमी नज़ले की वजह से आपने बहुत सी दवाइयों का इस्तेमाल किया है लेकिन आपको आराम नहीं आया, आप इसलिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं, याद रखें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, कम से कम इसका हल ढूंढने की कोशिश किया करें। आप मेरे चैनल का विज़िट किया करें, इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से हर बीमारी का इलाज आपको लाजमी मिलेगा। अगर ना मिले तो मुझे कमेंट कर दें तो मैं उस पर आपको वीडियो बनाकर अपलोड कर दूं। अगर किसी को नज़ला है, दायमी नज़ला है, तो आपने सुबह के वक्त नाश्ते से 2 घंटे बाद मछली के तेल का आधा चम्मच आपने नीम गर्म दूध के साथ आपने उसे पी लेना है। तो इंशाल्लाह आप हर रोज़ाना नाश्ते के 2 घंटे बाद इसका इस्तेमाल करें। 1 महीना आप मुसलसल करें, उसके बाद आपको नज़ला बिल्कुल नहीं रहेगा, बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। अगर सर्दी है तो आप सुबह भी पी सकते हैं और शाम को भी पी सकते हैं, और गर्मियों में सिर्फ नाश्ते के 2 घंटे बाद ही पी सकते हैं।